कह नहीं सकता ऐसे मौसम में हम और कितनी दूर जा पाएंगे। जाने को तो कोई भी यहाँ पैसे खर्च करके घूमने आ सकता है, लेकिन अगर आप खराब मौसम में यहाँ फंस गए तो क्या होगा? मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि आग और बर्फ वाली इस जगह पर आप जिंदा कैसे बच सकते हैं। बहुत परेशानी हो रही है, हवा भी काफी तेज है। आइसलैंड में हवा समंदर के किनारे से आती है, तो लोगों की बस्तियां भी वही होंगी। वहां तक पहुंचने के लिए मुझे नीचे जाना होगा हवा से उल्टी दिशा में, लेकिन ये काम इतना आसान नहीं होगा। कुछ ही देर में 80 किलोमीटर